देखो, जिस सीमेंट से लोग अपने घर बनाते हैं, आखिर वो सीमेंट फैक्ट्रियों में कैसे तैयार किया जाता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, सीमेंट बनाने के लिए सबसे पहले बड़े बड़े पहाड़ों में ब्लास्ट करके इनको तोड़ा जाता है, क्योंकि पहाड़ों से चूना पत्थर निकाला जाता है जो सीमेंट बनाने में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है। जब ये पत्थर टुकड़ों में टूट जाते हैं तो इन्हें ट्रकों में भरकर फैक्ट्री में ले जाया जाता है। यहाँ सीमेंट बनाने के लिए चूना पत्थर के साथ साथ चिकनी मिट्टी और जिप्सम का भी इस्तेमाल किया जाता है, जिसके बाद इन सभी चीजों को भट्टी में 1400 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर पकाया जाता है और पकने के बाद सीमेंट को बोरी में कुछ इस तरह से पैक